सदा भवानी दाहिने गौरी पुत्र गणेश पांच देव रक्षा करें ब्रह्मा विष्णु महेश सोमर भवानी हिंगलाज की और बेलोन शारदा माय ओ काली सुमरू कलकत्ते की जो मेरी हरदम करे सहाय सुमर सरस्वती मेरठ वाली निरंकार का ध्यान लगाए लिखूं लड़ाई गढ़ सिर से की पंचो सुन लो कान लगाए अटने के धोरे एक पटना है वहाँ पर महबालिया बसाए चारों तरफ माने हुए राजा चारों सिंह दबाई जाए सिरसा बसाया जैसे वहाँ पर उसका हाल देऊं बतलाए जैसे छीना बच्छ राज से फिर मलखे ने लिया छिनाए चारों से माने मिले जहाँ पर सिरसा वहाँ पर लिया बसाए अजगर किला बना सिर से का ऐसा किसी देश का ना है पांच बिसे कनवज के दावे नौ दिल्ली के लिए दवाए सात बिसे पथरी के दावे छह महवे के लिए दवाए सोच समझ कर चौतरफा से न्यू किले की धरी जमाए दरवाजे थे पांच किले के चार ही फाटक दिए लगाए गढ़ सिर से में जैसी रौनक वैसी किसी देश में ना जब ये बात सुनी पृथ्वी ने लग गई आग बदन में जाए चंदेले को चिट्ठी लिख कर पारथ के दी हाथ गहाए गढ़ दिल्ली से फौजें लेकर और महबे में पहुँचे आए सिरसा खाली करें राजी से नाराजी से छोड़े नाए ये मन मान गई पारथ के और हृदय में गई समाए अपनी फौजें लेकर के वह महबे का दिया कूच कराए कब से राजा हुआ चंदेला जयचंद का था खिदमतगार सीम सवाली गढ़ दिल्ली की ऐसे डाले जुलम गुजार भारत चल दिया गढ़ दिल्ली से अपना लश्कर लिया सजाए रात दिना की मंजिल करके महवे सिंह दबाई जाए डेरे गाड़ दिए भारत ने पल की देर लगाई नाए बोला के हलकारा भारत ने चिट्ठी उसे दई पकराए ले जाओ चिट्ठी चंदे ले पल की देर लगाओ नाए इतनी सुन हलकारा चल दिया कुछ भी देर लगाई नाए नवाया चंदेले को चिट्ठी तुरत दई पकड़ा चिट्ठी पढ़कर राजा डर गया मुँह का थूक बंद हो जाए नीचे कदम नीचे रह गया ऊपर ले गया राम उठाए चिट्ठी लिख कर चंदेले ने हलकारे को दई दबाए ये मजबून लिखा चिट्ठी में पारथ सुन लो कान लगाए तुम भारी राजा दिल्ली के आपकी कोई बराबर नाए तुम चाहो सिरसा ले लेना खाली अभी देऊं करवाए खाली जगह
देख कर मैंने वहां पर सिर सा दिया। बस आए करें सामना नहीं आपका, बस की बात हमारे नाय। चंदेले बोला जवानों से, भैया सुन लो कान लगाए। दे दी चिट्ठी हलकारे को, वो पारथ पर पहुंची जाए। चिट्ठी पढ़कर चंदेले की पारथ बहुत मगन हो जाए। पारथ भेजा पृथ्वीराज ने, सिरसा खाली ले वो कराए। जो सिरसा खाली नहीं करते, अपना खेत बुहारो आए। ऐसा कोई नहीं महोबे में उनका करे सामना। आए कठिन लड़ाई नर पारथ की, बज्जर से ना पार बसाए। लिख दो चिट्ठी बच्छराज को, सिरसा खाली नहीं कराए। अपनी फौजों को लेकर के वो महोबे में पहुंचे आए। खाली नहीं करो सिरसे को, फिर कुछ रहे ठिकाना ना आए। ऐसा नहीं कोई महोबे में जो जो पारथ पर पान चवाए। बज्जर काया है पारथ की, कोई हथियार गड़े है ना। इकले लड़कर मरो खेत में, तुमसे हाल कहूँ समझाए। ये मजबून लिखा चिट्ठी में, हलकारे को दी पकड़ाए। चिट्ठी ले हलकारा चल दिया, गढ़ सिर से मैं पहुंचा जाए। जाकर दीनी बच्छराज को, पल की देर लगाई ना आए। चिट्ठी पढ़कर बच्छराज के, गुस्सा भरा बदन में जाए। सिरसा खाली नहीं करने का, चाहे जान बचे या जाए। इस पर जवाब दिया मुंशी ने, बच्छराज से कहा सुनाए। जो कुछ लिख दिया चंदेले ने, इसमें फर्क जरा भी ना आए। इतनी सुन ली बच्छराज ने, उसके दिल में गई समाए। खाली कर दिया गढ़ सिरसे को, और महोबे में पहुंचा जाए। सिर से पे दखल किया पारथ ने, अपना दीना अदल बैठाए। पृथ्वीराज को चिट्ठी लिख दी, सिरसा खाली लिया कराए। कहो तो रह जाऊं सिर से मैं, और कहो दिल्ली पहुंचू आए। जैसा हुक्म होए राजा का, पारथ वैसा करे बनाए। चिट्ठी पहुंची पृथ्वीराज पर, पढ़कर बहुत मगन हो जाए। मुंशी मुंशी को ललकारा, अब तुम सुन लो कान लगाए। लिख दो चिट्ठी नर पारथ को, अब क्यों रखी देर लगाए। लिख दो चिट्ठी नर पारथ को, अब क्यों रखी देर लगाए। बैठे चैन करो सिर से में, खटका किसी बात का ना। खबरदार सिर से में रहना, मत कहीं दुश्मन पहुंचे आए। वह इलाका गढ़ महोबे का, इससे दिया तुम्हें समझाए। जब तुम जानो भारी खटका, दिल्ली देना खबर पठाए। चिट्ठी पहुंची नर पारथ पर, पढ़ के बहुत खुशी हो जाए। यहाँ की बातों को यहाँ छोड़ो, अब महोबे का सुनो बयान। कुछ दिन बीते जसराज ने, माणों में दिए प्राण गमाए। मर गया बच्छराज कांसों में, टूडर मरा कुंदनपुर जाए। रहमल मर गया है जलहर में, बच्चे सब महोबे रह जाए। आला उदल जसराज के, टूडर मल के धंधेला राय। बच्छराज के मल के सुलखे, रहमल का ढेवा सरदार। फन कुश्ती और हुनर जंग के, सब ताला ने दिए सिखाए। सारे लड़के समरथ हो गए, आगे हाल सुनो चितलाए। सबको
मिल गए ओढ़ने घोड़े नित उठ सैर करन को जाए, सारे मिलकर करें इशारा शिकार खेलने पहुंचे जाए। पांचों कपड़ों को पहना है पांचों लिए हथियार लगाए, आल्हा चढ़ जा हिरनागिर पर रस बेंदुल पे उदय चंद्राए, बादामी पे सुलखे चढ़ जा गजबाहन पे कमर सिंह राय, चले वहां से आठों मिलकर दरबारों में पहुंचे जाए। मलखे बोला हाथ जोड़ कर चाचा देना हुक्म सुनाए, जो चाचा की आज्ञा मिल जाए खेल शिकार बले में जाए। इतनी सुनकर चंदे लेके धक्का लगा कलेजे जाए, राजा कान लगा वेदों से अब तुम सुन लो कान लगाए, चारों तरफ बसे हैं दुश्मन अपना कोई सनी पीना है, तीनों खूंटों में तुम जाना चौथे खूंट में जाना ना है, जोधा भारी नर पारत है जिससे पार बसा पीना है। सिरसा छीन लिया दुश्मन ने किसी के बस में आता ना है, जा कर के तुम वहां लड़ बैठो और अपने दो प्राण गमाए। इस पर जवाब दिया मलखे ने इसकी ना मुझको परवाह, हम क्यों लड़े वहां पर जाकर नाहक लेने रार बढ़ाए, इतनी कहकर सारे चल दिए और बेले में पहुंचे जाए। किसी ने गेड़े को दावा है किसी ने लीना हिरन दबाए, नरमलखे ने शेर दबाया पीछे घोड़ा दिया लगाए। सिरसे की हद में जा पहुंचा सामने से पारथ आ जाए, गर्जा पारथ जब ललकारा बाजी खबरदार हो जाए, मेरी सरहद में कैसे तू अपनी ले जा जान बचा है, जो तुम चाहो खैर जान की अपनी ले जाओ जान बचा है, जान के बालक तुझे छोड़ दूं नहीं जम घाट दे पहुंचाए, हुक्म या दूली की ये बस में तेरी जान बचेगी ना है, जान से मारूं खुद दुश्मन को तेरा खटका दे मिटाए। इतनी बात सुनी मलखे ने मलखे काल वरण हो जाए। फिर ललकारा है पारथ को दुश्मन तेरा बुरा हो जाए, क्यों कम भक्ति ने घेरा है क्या जम चढ़े भुजों पर आए, काल गिरासी ने घेरा है कागज रहे राम के नाय, जान से मारूं पृथ्वीराज को तेरा खटका देऊं मिटाए, मैं बेटा हूं बच्छराज का शंका करूं काल की नाय, मेरे बाप का ये सिरसा है पाजी सुन ले कान लगाए, हल्की पीठ जान कर तुमने चंदेले से लिया छुड़ाए। अब मखले अब मलखे मलखे पहुंच गया महलों में, मलखे पहुंच गया महबे में, पारथ सिर से पहुंचा जाए, दरबारों में जाकर पहुंचा गुस्सा रहा बदन में छाए। मलखे पहुंच गया खेतों में, पारथ सिर से पहुंचा जाए, दरबारों में जाकर पहुंचा गुस्सा रहा बदन में छाए, देख के सूरत चंदेले ने फिर मलखे से कहा सुना है, कैसे नैनों में सुर्खी है गुस्सा रहा बदन में छाए, मलखे बेटा क्या दुख व्यापा हमको हाल देओ बतला है, इतनी सुनकर मलखे बोला चाचा सुन लो कान लगाए, झिंझावट का किला बनाकर आला उदल दिए बसाए।
जागन भेजा जगनेरी में माहिल उरियल दिया बसाए, ब्रह्मा भेजा कोट कलिंजर ढेवा धुंधु दिए बसाए। धक्के खावे मलखे सुलखे दोनों किसी काम के ना आए, पैर फैलाकर सारे सोबे हमें अपने दिन मेरे बिदराए। इतनी सुन चंदेला बोला बेटा क्यों मन में घबराए, किला जोन सा तुमको चाहिए उनमें बसो बना फर्राए। इतनी सुनकर मलके बोला मैं घर को से लड़ता ना, मैं क्यों छीनूं किला किसी का, मुझको कौन पड़ी परवाह। मेरे बाप का गढ़ सिरसा है खाली उसे देव करवाए। इतनी बात सुनी मलके की धक्का लगा कलेजे जाए, नीचे का दम नीचे रह गया ऊपर ले गए राम उठाए। बोला चंदेला मलके से मैं बेटे का ले बलाय, बावला कर दिया नारा नारायण ने क्या तेरी अकल गई बौराए, बड़ा बहादुर नर पारथ है उसका बार न झेला जाए। पंच फैसले से चाहे जो दे दे वैसे देने ना, पंच बुलाऊं मैं महोबे में मलके क्यों मन में घबराए। चिट्ठी भेजी देश देश को पल की देर लगाई नाय, ये मजबून लिखा चिट्ठी में पंचो सुन लो कान लगाए। लड़के जितने गढ़ मोहबे में सबके के लिए दिए चिन्हवाए, सारे लड़के राजी हो गए मलके एक मानता नाय। मैंने समझाया मलके को मानी बात हमारी नाय, मलके बिगड़ रहा मोहबे में उसको आकर दो समझाए। डाक में घेरी चंदे लेने सब राजों पर पहुंची जाए, पढ़कर चिट्ठी पृथ्वीराज ने अपनी लीनी फौज सजाए। गढ़ महबे में वह आ पहुंचा अपने डेरे दिए लगाए, बंदोबस्त सब किया लड़ने का जंगी पहरे दिए लगाए। देश देश के सारे राजा गढ़ महबे में पहुंचे आए, राजा वहां पर जो आए थे अपनी लाए फौज सजाए। चढ़ा चंदेला अब हाथी पर फिर कुछ देर लगाई नाय, संग ले ले ढेवा धांधू सब राजों पर पहुंचा जाए। राम राम राजों का करके सबको दीना शीश झुकाए। बड़ी कृपा की तुमने हम पर जो महबे में पहुंचे आए, फिर जा पहुंचे पृथ्वीराज पर और राजा से कहा सुनाए। अब तुम चलकर दरबारों में अपना आसन ले जमाए, काम नहीं है यहाँ देरी का जल्दी करो पिथौरा राय। इतनी कहकर चंदेले ने वहां से कूच दिया करवाए, जितने राजा वहां आए थे दरबारों में पहुंचे आए। जयचंद बैठा एक कुर्सी पर उसके पास पिथौरा राय, सारे राजा दरबारों में बैठे सभी बराबर आए। फिर सब राजा मिलकर बोले चंदेले से कहा सुनाए, जिस कारण को हमें बुलाया सारा देना हाल सुनाए। करें फैसला सारे मिलकर खटका किसी बात का ना है, कौन फैसला है राजा का अब तुम हमको दो बतलाए। उठा चंदेला फिर कुर्सी से हाथ जोड़ कर कहा सुनाए, जितने लड़के यहाँ बैठे हैं मुझको एक से एक सेवा है। लड़के सारे राजी हो गए मलके राजी होता ना है, किला बनाया झिंझावट का और कालिंजर दिया बनाए। ये
एक जंगनेरी में बनवाया, एक उरियल में दिया बनाए, गढ़ मोहबे का किला बना है, चावे कोई सा दोष खिलाए। जैसे पंच फैसला कर दे कोई उजर मुझे है ना है, चाहे सारा मोहबा दे दो चाहे आधा दो दिखलाए। पृथ्वीराज बोला मलखे से अब तुम सुन लो कान लगाए, जगनेरी कालिंजर ले लो कहो तो उरियल दू दिखलाए। चाय किला मोहबे का ले लो झगड़ा रार बढ़ावो ना, झिंझावट को कहो दिला दूं दस्तावेज देऊं लिखवाए। इस पर जवाब दिया मलखे ने मुझको मोहबा चाहिए ना है, ना मैं लूंगा झिंझावट को कालिंजर भी चाहिए ना है, मेरे बाप का जो सिरसा है उसको खाली तो करवाए। औरों के घर आग लगाते अपने घर में लगाते ना है, सिरसा लिए बिना नहीं मानू चाहे जान रहे या जाए। इतनी बात सुनी मलखे की भूरी सिंह ने कहा सुना, जगह बिरानी को मत मांगो हो तेरे बाप की हो है ना, कुछ बिसे पथरी के दावे कुछ कनवज के लिए दवा है, कुछ बिसे दिल्ली के दावे वो तुझको कैसे मिल जाए। सिर से का मालिक पारथ है वो हरगिज देने का ना है, नाम न लेना तुम सिर से का तुझ पहले से दूं समझाए। जगह बिरानी हो लेते हो घाती जात बना पर राय। पृथ्वीराज बोला मलखे से अब तुम सुन लो कान लगाए, अब हट छोड़ दे ओ सिर से की सिरसा तुम्हें मिलेगा ना। बड़ा बहादुर वो पारथ है जिसकी मार सही ना जाए, जो तुम झगड़े ना मारथ से तुमको जिंदा छोड़े ना है, बात हमारी जो तुम मानो उधर को कदम धरो अब ना है, ऐसा मारे रन खेतों में ढूंढा खोज मिलेगा ना है। बातें सुनकर पृथ्वीराज की मलखे काल वरण हो जाए, बोला मलखे फिर ललकारा दुश्मन तेरा बुरा हो जाए, तेरे बाप की मैं नहीं रैयत हाँ मैं हाँ जो देऊं मिलाए, क्यों मैं तेरी करूं खुशामद तेरे बाप का नौकर ना है, मेरे बाप का गढ़ सिरसा है उससे खाली लूं करवाए। इतनी बात सुनी पृथ्वी ने तब मलखे से कहा सुना है, चुटिया पकड़ ली होनी ने सर पर काल बिराज आया है, लिखा चुक गया धर्म राज का कागज रहे राम के नाय। फिर थी पहुंचा गढ़ दिल्ली में, गुस्सा रहा बदन में जा, गोरे कागज को मंगवाया चिट्ठी लिखी पथौरा राय, ये मजबून लिखा चिट्ठी में पारथ सुन लो कान लगाए। मलखे बिगड़ गया मोहबे में सुनता बात किसी की ना है, हुई पंचायत गढ़ मोहबे में सब राजों ने लिया समझाए, मानी नहीं किसी राजा की सब ने लिया बहुत समझाए, मेरे बाप का जो सिरसा है खाली अभी देव करवाए। जो मलखे आवे सिर से में उनकी लेना कैद कराए, उसकी बात नहीं हो तेरे दिल्ली देना खबर पठाए, धवल सूरमा सारे भेजू मोहबे का दू खोज मिटाए। बंद लिफाफा किया पृथ्वी ने पल की देर लगाई नाय, जल्द भेज दिया हलकारे को पारथ धौरे पहुंचा जाए, जाकर चिट्ठी दी पारथ को आगे को दिया शीश नवाए, यहाँ की बातों यहाँ पर छोड़ो अब मोहबे के सुनो बयान। हाथ जोड़ ताला सैयद से कहने लगा वीर मलखान, गढ़ सिर से की करो तैयारी चाचा सुनो लगा कर कान,
धवल सूरमा सब सज जाओ, अब मत करो जरा सी बार। सजे सूरमा गलम हो बेके, जिनको सजतन लागे बार। जागन ढेवा को बुलवाया, सियानंद जग नकलिए बुलाए। आला ब्रह्मा को बुलवाया, नौले मुंशी लिया बुलाए। धवल उदय चंद को बुलवाया, तब ताला ने कहा सुना। रण खेतों की करो तैयारी, अपनी फौज करो तैयार। रणयूझन को सजो सूरमा, अपने लो हथियार लगाए। अरे जब ये बात सुनी मलखे ने, मलखे कालवरन हो जाए। पीछे जाऊं गढ़ सिर से को, तेरा खटका देऊं मिटाए। इतनी सुनकर आला बोला, मलखे सुन लो कान लगा है। मैं नहीं कदम धरूं सिर से को, चाहे कुछ क्यों ना हो जाए। मारा तेगा नर आला के, आला हट पीछे को जाए। जब ये जान लिया ताला ने, मलखे जिंदा छोड़े ना है। दौड़ के पकड़ा है ताला ने, ऐसा तुम्हें मुनासिब ना है। पहले आला चले सिर से को, पीछे चले तलन सिरा। गिर पर आल्हा चढ़ गया, रस बेंदुल पे उदय चंद्राय। चतुरंगी पर जागन चढ़ गया, ताला हिरणा गिर पर जाए। ब्रह्मा चढ़ गया गजबाहन पर, चंद्रवंश का लाल कहा है। घोड़ा पपैया पर ढेवा है, बादामी पर धांधू जाए। धांधू सियानंद जगनक के, सबने बांध लिए हथियार। जब ये देख लिया ताला ने, सबरन सूर हुए तैयार। बिगुल बजा दिया नर ताला ने, डंका दिया बम पर मार। घोड़ा पपैया पर ढेवा है, बादामी पर धांधू जाए। बिगुल बजा दिया नर ताला ने, डंका दिया बम पर मार। गरज घोर कर चले बना पर, कुछ तारीफ करी ना जाए। गढ़ सिर से की सिंह पर जाकर, अपनी फौज दई रुकवाए। डेरे गढ़ गए बना फरों के, सबकी कमर बंद खुल जाए। बंदोबस्त लश्कर का करके, फारिग हुए बना पर राय। चहरी नरियाला की, भरमा भूत लगा दरबार। नौले मुंशी को बुलवाया, मुंशी सुन ले कान लगा। चिट्ठी लिख दो अपारत को, पल की देर लगाओ ना। चिट्ठी लिख कर मुंशी ने फिर ऊपर मोहर दही लगवाए। ताला बोला हलकारे से, अब क्यों रखी देर लगाए। ले जाओ चिट्ठी तुम सिर से को, और पारत को देना जाए। चिट्ठी ले हलकारा चल दिया, पल की देर लगाई ना। बबल बबल कर चली साड़नी, तलवे धूल लगन देना। कोई घड़ी के अब अरसे में, सिर से में वो पहुंची जाए। सूरमा रणजूझन का, यह वक्त तेरा देना ना। दुश्मन गरज रहा मोड़े पर, अब क्यों रखी देर लगा। जब ये बात सुनी पारत की, सारे मार उठे तिलका। बड़ी बड़ी तोपे अष्ट घात की, वह चरखिन पर धरी समार। हाथी सज गए हाथ खानों ने, और घोड़ों पर हुए सवार। गुम्मट बन गया रजपूतों का, सब दल कमर बंद हो जा। पारत चढ़ गया है हाथी पर, डंका दिया बम पर मार। लश्कर लेकर पारत चल दिया, दल की पड़े नहीं सुमार। बोला आल्हा नर मलखे से, भैया सुन ले कान लगाए। और भारी जोधा नर पारथ है, जिसका बार न झेला जाए।
अब भी मानो अब तक कुछ बिगड़ा है ना आए, अब भी लौट चलो मोहबे को पारथ बस में आवे ना आए। इतनी सुनकर मलखे बोला भैया क्यों मन में घबराए, ऐसा मारू नर पारथ को ढूंढा खोज मिलेगा ना आए। क्या है मसाला उस पारथ पर मेरा करे सामना आए, फिर ललकारा है जवानों को अब क्यों रखी देर लगाए। सजो सूर मारन खेतों को अपने लो हथियार लगाए, हौदों में हथियार भरा दो जो कम पड़े जंग में ना। जब ये बात सुनी मलखे की फिर कुछ देर लगाई ना आए, बड़ी बड़ी तोपें अष्ट धात की सब चरखिन में धरी चढ़ाए, हाथी सजवाए लड़ने को मुंडे हौदे धरे जमाए, जधर मार थी बंदूकों की खेड़ी तब दे दिए जड़ाए। जिधर मार है तलवारों की गेड़े की भी ढाल लगाए, रणझूझन को सजे सूरमा कफन बंधे मूण से जाए, बख्तर पहना अष्ट धात का ऊपर कवच लई कसवाए, हाथी चढ़ैया चढ़े हाथी पर और घोड़ों पर बैठे जाए। जब ये देख लिया मलखे ने सारे जवान हुए तैयार, जल्द सजा कर गजमन सुख को उसके ऊपर हुआ सवार। लश्कर लेकर मलखे चल दिया रन खेतों में पहुंचा जाए, गाड़ के झंडे रन खेतों में अपने मोर्चे दिए लगा, घोड़ा बढ़ाया नर मलखे ने और पारथ पर पहुंचा जाए, रन खेतों में मलखे गरजा और पारथ से कहा सुना, क्यों मरवा बे जवानों को और इनका सिर चून घट जाए, नाहक जाने इन्हीं की जाबे तुझको मिले भलाई ना आए, ये मत जाने अपने दिल में तेरा खोज मिलेगा ना आए, ऐसा मारू रन खेतों में वहां पर खेत छोड़ भग जाए। सुनकर बातें नर मलखे की पारथ काल बरन हो जाए, पारथ कहने लगा मलखे से अपनी ले जा जान बचाए, काल गिरासी ने क्यों घेरा सर पे मौत पुकारी आए, चुटिया पकड़ लई होनी ने कागज रहे राम के नाए, खबर लगे जब पृथ्वीराज को उसका लश्कर पहुंचे आए, गढ़ मोहबे से जितने आए जिंदा एक बचेगा नाए, हट जा मेरे आगे से नहीं जम घाट तू पहुंचाए। कोई घड़ी के अब अरसे में तेरी जान बचेगी ना, फिर जवानों को किया इशारा अब क्यों रखी देर लगा, मार भगा दो इस पाजी को इसकी देओ नाम मिटाए। इतनी बात सुनी जवानों ने दीना माराई मार मचाए, इधर से फौज बड़ी पारथ की उंधे बड़े बना फर्राए, दोनों फौजें एक मिल हो गई सबको मार ही मार सुहाए, मची लड़ाई रन खेतों में अब कुछ रहा ठिकाना ना। यहाँ की बात यहाँ पर रह गई अब पारथ का सुनो बयान, अपने मन में पारथ सोचे यह क्या रची मेरे भगवान, सब सरदारों को बुलवाया फिर पारथ ने कहा सुना है, बड़े बहादुर मोहबे वाले जिनकी जात बना फर्राए, 3 लाख लश्कर मेरा था थोड़ा बचा यहाँ पर आए, सबको मार दिया खेतों में उनसे पार बसाती ना आए। इन
जवानों को कैसे जीते हमको देना अकल बताए देखने में तो लड़के दिखे दाने बने खेत में आए। इस पर जवाब दिया जवानों ने भारत सुन लो कान लगाए खबर भेज कर गढ़ दिल्ली में वहां से फौजें ले बुलाए। इतनी बात सुनी जवानों की उसके दिल में गई समाए पूरे कागज को मंगवाया पारथ चिट्ठी लिखे बनाए सिद्ध श्री नारायण लिख दिया सबकी ईश्वर करे सहाय नमस्कार राजा को लिख दी पारथ चरणों शीष नवाए। जल्द बुलाया हलकारे को चिट्ठी उसको दी पकड़ा जल्द जाओ तुम गढ़ दिल्ली को पल की देर लगाओ ना। चला हलकारा सिर से गढ़ से और दिल्ली में पहुंचा जाए पांच कदम से करी कॉर्निश आगे बढ़कर शीश नवाए चिट्ठी दे दी पृथ्वीराज को पढ़कर देर लगाई ना है हुक्म सुनाया सरदारों को और चौड़ा से कहा सुना है फौज सजवा लो जल्दी से पल की देर लगाओ ना है मोहबे वाले लश्कर लेकर गढ़ सिर से मैं पहुंचे आए। इतनी बात सुनी राजा की सबकी गई समझ में आए डेढ़ लाख से ताहर सज गया पल की देर लगाई ना जगम बगली एक लाख से जल्दी सज कर हुए तैयार अतबल हंसा एक लाख से जिनके बल का नहीं संवार एक लाख से हर धन मरधन जिनको सजत लगी ना बार आठ हजार से भूरा सज गया जो दिन रात करे तलवार धीरा चौड़ा दोनों सज गए अपनी लीनी फौज सजाए गुम्बट बन गया सब जवानों का जैसे घटा टोक हो जाए। पूछ करा दिया है लश्कर का डंका दिया बम पर मार गरज घोर कर चले दिल्ली से सिर से कालिया ध्यान लगाए रात दिना की मंजिल करके गढ़ सिर से मैं पहुंचे आए गढ़ सिर से की सीऊ में आकर अपने डेरे दिए लगाए चल पड़ी जोड़ी हलकारे की और पारथ पर पहुंची जाए जाकर पहुंचे दरबारों में और पारथ से कहा सुनाए फौजे आई गढ़ दिल्ली से जिनमें बड़े बड़े बलवान चल दिया गढ़ सिर से पल की देर लगाई ना पहुंचा पारथ जब लश्कर में सबसे मिला वहां पर जाए ऐसे बोला सब जवानों से भैया सुन लो कान लगाए बड़े बहादुर मोहबे वाले जिनकी जात बना फर रहा है बड़ा लड़ैया वो उदल है ऐसा कहीं दिखता ना है देखने में तो लौंडा दिखे दाना बने खेत में आए। गरज सुनी है जब तोपों की तब ताला ने कहा सुना गढ़ दिल्ली से फौजें आ गई जिनमें बड़े बड़े सरदार काया बज्जर उन जवानों की जिसमें नहीं गढ़े तलवार भारी जोधा गढ़ दिल्ली के जिनसे नहीं बसा व्यापार हुक्म सुनाया सरदारों को अपनी फौजें ले हो सजाए अब लड़ने की करो तैयारी अब कुछ देर लगाओ ना है। इंतजाम फौजों का करके फारिग हुए बना फर्रा गरज गरज कर उदल बोला धीरा सुन लो कान लगाए बात हमारी जो तुम मानो तो मैं तुमको देऊं बताए लड़े भिड़े में नहीं फायदा तुमको नफा मिलेगा ना है जो तुम खाली सिर सा कर दो झगड़ा रारे अभी मिट जाए इतनी सुनकर धीरा बोला दुश्मन सुन ले कान लगाए जो तुम मेरा करो सामना लड़ने तेरे बस का ना है। एक दिन पहुंचा गढ़ कन्नौज में जयचंद देख गया घबराए गजनी में
एक दिन चढ़ गया सब काड़ा ला खोज मिटाए, कब से उदल मन बल हो गया कब से बांध लिए हथियार। ये मत जानो अपने दिल में मेरी कोई बराबर ना है, गढ़ महबे से जितने आए किसी को जिंदा छोड़े ना है। सिर से का तुम नाम छोड़ दो सिर सातों में मिलेगा ना है, जात कमीनी कुल की हीनी ओछी जात बना पड़ रहा है। अब मारा तेगा धीर सिंह ने जिसका बार न खा लिए जाए, ढाल अड़ा दी नर उदल ने तेगा टूट तले गिर जाए। भाला मारा फिर जल्दी से जो पसली में जाए समाए, बाएं से घोड़ा दाएं कर दिया भाला पड़ा रेत में जाए। सोलह मन की सांग सनी कर फिर धीरा ने लई उठा, दांत बतीसों को धर दाबा और उदल पर दई चलाए। आती सांग देख उदल ने घोड़े को दी एड़ लगाए, उड़ गया घोड़ा आसमान को अंबर पंख दिए फैलाए। तेगा मारा नर उदल ने धीरा ने दी ढाल अड़ाए, तेगा टूट गया उदल का खाली मूठ हाथ रह जाए। तब गुस्सा आया नर उदल को अपनी लीनी से फोठाए, करा झड़ाका नर उदल ने वो होदे में पड़ी अर्राए। चाटी छतरी डंडे काटे सब रसों को दिया उड़ाए, धीरा गिर गया है होदे से और वह पड़ा धरन पर जाए। उठकर धीरा फिर जल्दी से रन से भागा पीठ दिखाए, फौजें भाग गई धीरा की पीछा फिर देखे को ना। धीरा भागा रन खेतों से अपने कंपू पहुंचा जा, यह गत देखी जब धीरा की ताहर ने ली फौज सजा। ताहर चल दिया है कंपू से रन खेतों में पहुंचा जा, हुक्म सुनाया सरदारों को तोप सलामी दो दगवाए। सुनकर तोपों की आवाजें आला साहस दम पड़ जाए, सब सरदारों को बुलवाया भैया सुन लो कान लगाए। जब ये बात सुनी आला की ब्रह्मा बोलो उठा ललकार, सब सरदारों को बुलवाया जल्दी फौज करो तैयार। सज गई फौजें नर ब्रह्मा की जिनको सजत न लागी बात, हाथी चढ़ैया हाथी चढ़ गए और घोड़ों पर चढ़े सवार। अरे जितने आए गढ़ दिल्ली से जिंदा एक बचेगा ना, इतनी बात सुनी ताहर ने गुस्सा भरा बदन में जा। मार सरोही फिर ताहर ने पल की देर लगाई ना, बड़ा खिलाड़ी पटेबाज था बार तेग का दिया बचा। खाली बार गया ताहर का उसने भाला लिया उठा, मारा घुमा कर नर ब्रह्मा के ब्रह्मा हट आगे से जा। जब ये जान लिया ताहर ने ब्रह्मा ने भी चोट उठा, नीचे का दम नीचे रह गया ऊपर ले गए राम उठा। सांग उठाई नर ताहर ने और ब्रह्मा पर दई चला, एड़ लगा दी है ब्रह्मा ने अपना घोड़ा दिया उड़ा। गिरा बछेरा फिर ऊपर से और हाथी पर पड़ा अर्रा, दो टोताप धरी धरती पे दो मस्तक पर धरी जमाए। मारा तेगा नर ब्रह्मा ने ताहर ने दी ढाल अड़ा, ढाल के ऊपर तेगा टूटा खाली मूठ हाथ रह जा। भाला मारा फिर ब्रह्मा ने वो ताहर के बैठा जाए, भाला लगा नहीं ताहर के ब्रह्मा सोच सोच रह जाए। बछेरे से नीचे हुआ और हाथी पर पहुंचा जाए, सूंड पकड़ लिया है हाथी का और पंजे में लिया दबा। घुमा के मारा जब हाथी को हाथी पड़ा धरन पर जा, ताहर भागा पीठ दिखा के पीछा फिर देखे को ना। ताहर भाग गया अब मोड़े से कंपू में पहुंचा है जाए, ताहर आया है कंपू में भूरी सिंह ने देखा जाए। भूरी सिंह चढ़ कर हाथी पर रन खेतों में पहुँचा जाए। जब
तब ये देखा सियानंद ने भूरी गया खेत में आए, बढ़ा के घोड़े को जल्दी से उसके बढ़ा सामने जाए। और फिर ललकारा सियानंद ने, तुमको शर्म आती ना, पीठ दिखा कर रण से भागो, फिर तुम लड़ो खेत में आ, जो तुम सिरसा खाली कर दो, झगड़ा रार बढ़े कुछ ना, फिर ना काम रहे लड़ने का, दिल्ली जाकर मौ जोड़ा है। इतनी सुनकर भूरी सिंह ने बार सांग का दिया चलाए, बड़ा खिलाड़ी पटेबाज था जिसका नाम सियानंद राय। और आप बचा घोड़े को बचाया, दुश्मन का दिया बार बचा, सांगों का दी है भूरी की, अब वह गया सना का खाए। लंबी सेफ ली सियानंद ने और भूरी पर दही चला, रस्से काट दिए हो देखे, भूरी पड़ा जमी पर जा, सियानंद कूदा घोड़े से, भूरी भागा जान बचाए। भागा भूरी रन खेतों से, फिर वहां चौड़ा पहुंचाया, आगे बढ़कर फिर जागन ने फिर चौड़ा को लिया दबा, बहुत जतन चौड़ा ने कर ले, जागन बस में आता ना, जान बचा कर चौड़ा भागा, पीछा फिर देखे को ना, जगम बगली बड़े अगाड़ी, हरदन मरदन पहुंचे यार, अतवल हंसा चले झपट कर, एक ही संग पड़े अल्ला, देवा नौले आगे बढ़ गए, मलके धांधू पहुंचे आए। सैयद बढ़ाया गाड़ी, भूरा गया सामने आए, हुआ सामना जब दोनों का, अब तुम सुन लो कान लगा, भूरा बोला जब ताला से, शहर बनारस के सरदार, काल गिरानी ने धर दाबा, सर पर काल रहा मंडरा, लेखा चुक गया धर्मराज का, कागज रहे नाम के ना, ये मत समझो अपने मन में, मेरी कोई बराबर ना है। कोई घड़ी के अव्यर्से में तेरा खटका देऊ मिटाए, जो तुम चाहो खैर जान की, अपनी ले जाओ जान बचाए, जैसे छीन लिया सिर से को, महुबे पर ले दखल जमाए, भारी राजा है दिल्ली के जिसका नाम पिथौरारा, बज्जर काया चौहानों की, क्या दुश्मन की पार बसाए, जब ये बात सुनी सैयद ने एकदम भरा रोष में जा, ऐसी वाणी मत ना बोले, दुश्मन तेरा बुरा हो जाए, मन के परेखे अपने खोले, सारे ले अरमान निकाल, मेरी तेरी बरनी रन खेतों में, नंगी सूत लही तलवार, दांत बतीसों को धर दाबा, और ताला पर दिया चला है। ढाल रोप दी नर ताला ने, तेगा टूट तले गिर जाए, भारा माला भूली मुगल ने, जिसका बार न खाली जाए, दांते से ताला हट गया, भाला उतर कान से जा, सांग उठाई फिर भूरा ने, और पंजे में लई दवा, मारी घुमा कर दोनों हाथ से, जिसका बार न खाली जाए, घोड़ा घुमा दिया ताला ने, बार सांग का दिया बचा, होश बंद भूरा के हो गए, मुँह का थूक बंद हो जाए। जा ताला रन खेतों में, और भूरा से कहा सुनाए, संभल के बैठो अब हौदे में, सर पर काल पुकाराया, अरे लंबी सेफ आगरे बाली, भूरा मुगल पे दही चलाए, लोट पोट हौदे में हो गया, फिर भी लागी शीश में जा, सात पेंच चीरे के कट गए, जी भर माथे में गड़ जा, गुस्सा खा कर फिर ताला ने बार दूसरा दिया चलाए। गद्दी काट दई मखमल की, ढाल के टुकड़े दिए उड़ाए, कड़ी काट दी है बख्तर की, और पंजे में टहकी जाए, जब ये जान लिया भूरा ने, अब यह जान बचेगी ना, जान बचा कर भूरा भागा, पीछा फिर कर देखे ना, भागता देखा जब भूरा को, पारथ रन में पहुंचाया, गर्जा पारथ जब ललकारा, दुश्मन तेरा बुरा हो जाए। गर्जा पारथ जब ललकारा, दुश्मन तेरा बुरा हो जाए, इतनी बात सुनी पारथ की, मलके गया सना का खाए,
और जहाँ पर पारत खड़ा खेत में मलखे यहाँ पर पहुँचाया, बढ़ गया मलखे अब आगे को पल की देर लगाई ना। जहाँ पर हाथी था पारत का मलखे ने भारी किलकार, गरज के मलखे ऐसे बोला छत्री खबरदार हो जाए। देखा चुक गया धर्मराज का कागज रहे राम के नाम, संभल के बैठो अब होदे में धड़ से दूंगा शीश उतार, और जो तुम बात मान लो मेरी तुमको हाल देऊं बतलाए, अब भी सिरसा खाली कर दो अब तक कुछ बिगड़ा है ना, रस में दे दो तो जस जाए राह कुरस में छोड़ो ना। रस में दे दो तो रस जाए और कुरस में छोड़ू ना, जिन जवानों का करो भरोसा उनका डाला मान घटाए, और तुम्हें भरोसा था धीरा का उदल ने दिया मान घटाए, सिया नंद ने रन खेतों से भूरी सिंह को दिया भगाए। बहादुर वो ताहर था पृथ्वीराज का राजकुमार, बड़ा मुकाबला जब ब्रह्मा से अपनी छोड़ भगा तलवार, बड़ा बहादुर भूरा मुगल था सब मुगलों का था सरदार, ताला सैयद के मोड़े पर उसकी नहीं बसाई पार, जोधा भारी वो चौड़ा था बक्सी जलहर का सरदार, नरजागन के मुकाबले पर उसकी डूब गई तलवार। बात सुनी धीरा ने और पारत से कहा सुना, सिरसा खाली जल्दी कर दो यहाँ से जाओ जान बचा, इसमें पारत झूठ नहीं है मलके ने दी ठीक बता, बड़े लड़ैया मोहबे वाले जिनकी जात बना फर्रा, कहना मानो तो मलके का खाली सिरसा धो करवाए। जब ये सिरसा नहीं छोड़ोगे चाहे मूड़ मार मर जाए, बातें सुनकर धीर सिंह की पारत काल बरन हो जाए, फिर ललकारा है धीरा को अब तुम सुनो कान लगाए, जब तक शीश रहे कंधे पर लोहा करता रहे सहाय। ललकारा है धीरा को अब तुम सुन लो कान लगा, जब तक शीश रहे कंधों पर लोहा करता रहे सहाय, करो तैयारी अब लड़ने की अब क्यों रखी देर लगा, जितने आए गढ़ महबे से सबका डालो खोज मिटाए। सुनकर नर पारत की पल की देर लगाई ना, ले लो करें सूरमा मारो मारो रहे पुकार, इंदे फौज बड़ी पृथ्वी की उंदे बड़े बना फर्रा, हुआ सामना जब दोनों का सबको मार ही मार सुहार, खट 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 तेगा चल रहा चल रही छपक छपक तलवार, सर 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 सेंटी चल रही जिसके लगे निकल जाए पार। जागन मारे ढेवा मारे दो के करे बीच ने चार, उदल मलखे की गर्जों में छत्री छोड़ भगे हत्या, जब ये जान लिया जवानों ने अब यहाँ जान बचेगी ना, मरे के नीचे जिंदा घुस गए ऊपर लाश लई सरकार। जब ये जान लिया जवानों ने अब यहाँ जान बचेगी ना, मरे के नीचे जिंदा घुस गए ऊपर लाश लई सरकार, रण खेतों से भगे सूरमा पीछे फिर देखें कोना, आठ कोस तक उनको रौंदा कुछ भी पार बसाई ना, जब ये देख लिया ताला ने सारे भागे पीठ दिखाए। जब ये देख लिया ताला ने सारे भागे पीठ दिखाए, जहाँ पर कंप पड़े दिल्ली के सारे वहाँ पर पहुँचे जाए, सारा माल करा कब्जे में जहाँ दरबार पे थौरा रहा, पारत धीरा चौड़ा ता हर चारों भागे पीठ दिखाए। भारत धीरा चौड़ा ताहर चारों भागे पीठ दिखाए, सारे पहुंच गए दिल्ली में जहां दरबार पिथौरा रहा,
अरे जो कुछ गुजरा गढ़ सिर से मैं सारा दीना हाल सुनाए, सुनकर बातें सब जवानों की पृथ्वी करने लगा विचार, चुपका हो गया सोच समझ कर राजा दिल्ली का सरदार। बनावे तो बन जावे, बिगड़ी बात बने कुछ ना आए, बात तो बन गई नरमल खे की सिरसा फिर उसको मिल जाए, तो दरोगा को बुलवा कर उससे कहने लगा समझाए। राम बनावे तो बन जावे, बिगड़ी बात बने कुछ ना, बात जो बन गई नरमल खे की सिरसा फिर उसको मिल जाए, तोप दरोगा को बुलवा कर उससे कहन लगा समझाए, सौ सौ तोपों की बाड़ों में अब तुम आग दे हो लगवाए। दरोगा को बुलवा कर उससे कहने लगा समझाए, सौ सौ तोपों की बाड़ों में अब तुम्हें आग दे लगवा, और ढिंडोर जी को बुलवा कर वह तो वह ऐलान कराए, गई हुकूमत अब भारत की और मलखे की पहुंची आए। और ढिंडोर जी को बुलवा कर वह दो अब ऐलान कराए, कई हुकूमत या पारत की और मलखे की पहुंची आए, करो पैमाइश बाजारों की और सिर से की दो करवाए, एक साल का कर रैयत है सारा माफ दिया करवाए। गई हुकूमत या पारत की और मलखे की पहुंची आए, करो पैमाइश बाजारों की और सिर से कुछ धोप करवाए, एक साल का कर रैयत पर सारा माफ दिया करवाए। एक साल का कर रैयत पर सारा माफ दिया करवाए, जितना खजाना था सिर से का सब पर कब्जा लिया जमा, खुशी हुई महुदे बालों को नाच रंग में रहे कराए। जितना खजाना था सिर से का सब पर कब्जा लिया जमाए, खुशी हुई महबे बालों को नाच रंग सब रहे कराए, जान बहादुर नर मलके को उस सिर से मैं दिया बसाए, मनसा पूरी हुई मलके की ईश्वर सबकी करे सहाय। अपने मलखे सोचे ईश्वर भली बनाई यार, साला माल किया कब्जे में जहां दरबार पे थोरारा, भारत धीरा चौड़ा भग गए चारों भागे पीठ दिखाए, सारे पहुंच गए दिल्ली में जहां दरबार पे थोरारा। कर बातें सब जवानों की पृथ्वी करने लगा विचार, चुपका हो गया सोच समझ पर राजा दिल्ली का सरदार, जो कुछ गुजरा गढ़ सिर से मैं सारा दीना हाल सुनाए, जो कुछ गुजरा गढ़ सिर से मैं सारा दीना हाल सुनाए, जो कुछ गुजरा गढ़ सिर से मैं सारा दीना हाल सुनाए।